तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका आज के वाइपर पीसी की इस वीडियो में। तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 1,19,000 रुपीज़ का पीसी बिल्ड। तो गाइस ये पीसी जिसका है उनका नाम है मिस्टर हितांश और वो रहने वाले हैं गांधीनगर के। तो गाइस चलिए देखते हैं हमने इस पीसी में कौन से कंपोनेंट जो है वो यूज़ किया है। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखना। हमारे पीसी बिल्ड की वीडियो कैसी लगी ये कॉमेंट करके ज़रूर बताना। तो गाइस आपने देखा हमने इस पीसी में कौन से कंपोनेंट जो है वो यूज़ किया है। तो वीडियो अगर अच्छे लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस कर देना ताकि आपको ऐसी पीसी बिल्ड की वीडियो और देखने को मिले। तो गाइस अगर आप भी ऐसा पीसी बिल्ड करवाना चाहते हो तो ऊपर हमारा कॉन्टैक्ट नंबर देखने को मिल जाएगा। आप उसे व्हाट्सएप और कॉल दोनों कर सकते हो। मंडे टू सैटरडे 10 AM to 7 PM तक हमारी शॉप जो है वो ओपन रहती है। तो आप अगर ऑनलाइन जो है परचेस करना चाहते हो तो वेबसाइट की लिंक जो हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है www.viperpc.in पर जाकर आप परचेस कर सकते हो। सभी तरह के अलग अलग कंपोनेंट्स भी आपको वहीं पर देखने को मिल जाएंगे, तो वो भी आप बाय कर सकते हो। तो आप अगर हमारी शॉप पर जो है विजिट करना चाहते हो तो अहमदाबाद में हमारी 2 ब्रांचेज़ है, एक थलतेज और दूसरी निकोल। तो दोनों शॉप पर आकर आप विजिट कर सकते हो, अपना ड्रीम पीसी जो है वो बाय कर सकते हो। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।